प्रभु प्रेमियों नमस्कार। आपको मैं ऐसी विधि बता रहा हूँ कि अक्सर लोगों को हिचकी बहुत लग जाती है। हिचकी रोकने के लिए इंसान बहुत उपाय करता है, तरह तरह की दवाइयाँ खाता है, देसी इलाज करता है। मैं एक बड़ी आसान सी विधि बताता हूँ। एक पानी थोड़ा सा ठंडा हो, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ठंडा हो। जैसे ये भाई साहब मेरे कान में उंगल देंगे, एक दूसरा आदमी आए वो कानों में उंगल देंगे, ऐसे देंगे और खुद पानी पियो। जिसको हिचकी लगी हो वो पानी पियो और जो साथ वाला वो कानों में उंगल अच्छी तरह दबा के रखे। जब पानी अंदर चल जाए तो उंगल निकाल दी जाए, उससे फौरन हिचकी रुक जाएगी। ये हिचकी रोकने की विधि है।